Leo Land Developers and Builders Hospage. HB City Layout Project Part 3. Gravel Embankment and Road Compaction. Welcome back to the HB City Layout Project series by Geo Land Developers and Builders. In Part 3, we're introducing the crucial groundwork phase with gravel embankment, road compaction, and watering compaction work. These steps are fundamental in building a stable, durable base that will support the long-term strength and integrity of the roads within the layout. Phase 1, Gravel Embankment Work. In this stage, we focus on laying a layer of high-quality gravel. This gravel serves as a foundation that helps to provide drainage, preventing water accumulation that can weaken the road structure over time. Distribute loads evenly, which is essential for supporting both light and heavy vehicle traffic. Increase the road's overall stability by creating a well-compacted layer that resists shifting and erosion. Phase 2, Road Compaction. Following the gravel embankment, we move to road compaction, an essential process for compressing the materials and reducing any air gaps. Compaction helps to enhancing the strength and durability of the road, reducing the likelihood of cracks and potholes over the time. Create a smooth and even surface, which is necessary for efficient vehicle movement and user comfort. Minimizing future maintenance requirements, ensuring that the road holds up to heavy traffic and weather changes. Phase 3, Watering Compaction. Finally, we perform watering compaction to further stabilize the foundation. By adding a controlled amount of water, we can compact the layers more effectively, which ensures a dense, tightly packed base that reduces the risk of settlement or shifting. Why this step matters? Each of these processes, from gravel embankment to compaction, is essential to create a high-quality, long-lasting road that serves the community's needs and reflects our dedication to excellence. Thank you for joining us for Part 3 of our HB City Layout series. Stay tuned for upcoming parts as we continue to unveil the detailed work that goes into this development project. For any inquiries related to layout development, estimation, planning, or construction work, please feel free to contact us. Geo Land Developers and Builders is dedicated to providing top quality services with a focus on precision, durability, and client satisfaction. Whether you are planning a new project or need expert guidance, our team is here to help. Reach out today, contact details are in description below, and let's discuss how we can bring your vision to life. Subscribe and follow Civil Talk, stay updated on our project journey. Thank you for watching our videos. Mr. Tayyab, our team head, will now provide a brief explanation regarding the gravel embankment, road compaction and watering compaction work. सो वेलकम बैक टू दिस चैनल दोस्तों. आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से एक रेजिडेंशियल लेआउट में हम लोग रोड का वर्क करवाते हैं, क्या चीज़ें रहती हैं और क्या क्या सर्कमटेंसेस रहते हैं जिनको हमें रोड कंस्ट्रक्शन में नज़र में रखना चाहिए. तो जैसा कि ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारे लेआउट का एक 12 मीटर का रोड है जिसमें हमने एक एंट्रेंस कमान यहाँ पर बनाया है. यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर भी एक अराउंड 9 मीटर का रोड है जिसमें एक सिंगल कमान का एंट्रेंस गेट हमने जो है इसमें लगाया. ये बेसिकली हम लोग कमान गेट का कंस्ट्रक्शन इसीलिए करते हैं ताकि हमारे लेआउट का एक आउटलुक बना रहे, स्टार्टिंग में ही आते ही एक इम्प्रेशन जो है हमारा अच्छा लगे जो भी क्लाइंट हमारे साइट में आते हैं जब भी प्लॉट खरीदी करने के लिए. तो यहाँ पर हम लोग अगर रोड की बात करेंगे तो ये हमारे लिए मेन अप्रोच रोड है जो 12 मीटर का हम लोग इसमें रोड प्रोवाइड किए हैं, यानी कि 40 फीट. सबसे पहले इसमें जो है ड्रेनेज का कंस्ट्रक्शन होने के बाद ये जो हमारे पास 2.5 to 3 फीट जो हमारे पास जमीन थी उसमें हम लोगों ने इसमें ग्रेवल फ्लिंग किया है, आप उसको मरम भी बोल सकते हैं. तो उसके बाद हम लोगों ने इसमें जो है इसका डोजिंग हो गया. डोजिंग होने के बाद इसमें जो है पूरी तरह से इसका एक मरतबा रोलिंग हो गया. तो ये जो आप एक्स्ट्रा जो हम लोग इसमें ग्रेवल को लिफ्ट करा रहे हैं तो ये बेसिकली होता यह है कि जहाँ पर भी अंडुलेशन आए हुए हैं साइड्स में या फिर रोड में जो भी अंडुलेशन आए हुए हैं उसको फिलअप करने के लिए हम लोग ऊपर से फिर एक मरतबा आफ्टर पूरी तरह से ग्रेवल डालने के बाद उसके बाद जो है जहाँ जहाँ पर भी अंडुलेशन आया है, थोड़ी ज़मीन ऊपर है, थोड़ी ज़मीन नीचे है, उसको एक ही लेवल यूनिफॉर्म लेवल में लाने के लिए कुछ एक एक ट्रैक्टर लिफ्ट करवा के हम जो है लेबर से वो लेवलिंग कराते हैं. ये आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरह से हमारे लेबर्स काम कर रहे हैं. तो ये चीज़ें रहती हैं. यहाँ पर मैं आपको जो बता रहा था वो ये है,
ये पूरी तरह से एक मरतबा 2.5 फीट हमने इसमें ग्रेवल फिलिंग किया, या फिर 2 फीट भी करते हैं आपके जमीन के एतबार से वो चीजें हमें देखने रहते हैं। अगर आपका रोड आपका जो है आपकी जो साइट है वो अगर ब्लैक कॉटन सॉइल की नहीं है तो मिनिमम जो हार्ड रॉकी सॉइल आप कह सकते हैं या फिर नॉर्मल ग्रेवल साइट आप कह सकते हैं, तो ऐसा है तो मसला नहीं है। आप 6 से 8 इंच भी जो है ग्रेवल फिलिंग करके उसमें जो है आपका रोड का काम करवा सकते हैं, कुछ मसला नहीं है। इनकेस ऑफ ब्लैक कॉटन सॉइल रहेगा तो ही आपको जो है ना उसमें ग्रेवल फिलिंग कराना पड़ता है अराउंड मिनिमम 2 फीट का। उसके बाद जो है 40 mm का मेटलिंग कराना चाहते हैं या फिर व्हाइट मिक्स का आप मेटलिंग कराना चाहते हैं, ये आप पर निर्भर है किस तरह से आप करवाना चाहते हैं। उसके बाद जो है आप इसमें अराउंड रोड का कंस्ट्रक्शन करा सकते हैं। तो ये चीज़ें इसमें हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ये जो आपके सामने, मैं एक चीज़ यहाँ पर बता देता हूँ, ये जो हम साइट में से अपने ही साइट में से सॉइल को लिफ्ट कर रहे हैं तो ये बेसिकली होता यह है कि जो भी हमारा ये ड्रेनेज आपको नज़र आ रहा है, ये जो ड्रेनेज हमारा है इसके लेवल में ही अगर हमारी ज़मीन रहेगी तो हमारा प्लॉट कुछ जो है बेहतर नज़र आएगा। अगर हाइट में रहेगा अराउंड हमारे ड्रेनेज से रोड से अगर हाइट में कोई मट्टी कोई सॉइल अगर है तो वो जो है हमारे एक लेआउट के प्लॉट के आउटलुक को जो है ख़राब करता है, इसलिए जो है इसको इस तरह से लेवल करवाया जाता है। और ये जो है इसका एक पर्पज़ हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं क्यों यहाँ पर हम लोग इसका लिफ्टिंग करा रहे हैं। यही सॉइल को जो है हम जो है जहाँ पर भी हमें ज़रूरत है वहाँ पर अंडुलेशन, जहाँ पर भी अंडुलेशन है वहाँ पर हम लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। तो ये हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। मैं आपको रोलर के पास लेके चलता हूँ और जो स्प्रिंकलिंग वाटर स्प्रिंकलिंग हमारा चल रहा है वहाँ पर आपको लेके चलता हूँ। ओके, तो ये हमारा वाटर स्प्रिंकलिंग है। तो ये जब भी हम ग्रेवल के ऊपर हमारा रोलिंग जब हो जाता है तो उसके बाद जो है उस पर हम लोगों को पानी मारकर उसको जो है और मजबूत करने के लिए उसमें कुछ इस तरह से वाटरिंग किया जाता है। ये आप देख सकते हैं किस तरह से हम लोग यहाँ पर काम करवा रहे हैं। इस तरह से पूरा पानी मारने के बाद हम लोग इस पर और एक मरतबा रोलिंग करा देंगे तो तब जाकर यह जो है हमारी ज़मीन ऑलमोस्ट एनी काइंड ऑफ लोड के लिए तैयार रहेगी जब भी हम इसमें रोड प्रोवाइड करेंगे। वरना होगा ये कि आप अगर वाटरिंग नहीं करवाएंगे, सिर्फ जो है आप रोलिंग के साथ रोड बनवाएंगे तो कुछ सर्कमटेंसेस रहते हैं जिनको आपको इन फ्यूचर फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये आप हमारा एक वाइब्रेटर रोलर देख सकते हैं, ये किस तरह से यहाँ पर ये हमारा, मैं जो आपको बता रहा था ये रोलिंग इस तरह से कराते हैं हम लोग। तो ये कुछ इस तरह से हमारा ग्रेवल फिलिंग और इसका कॉम्पैक्शन वाटरिंग हम लोग इसको कह सकते हैं। इस तरह से ये हमारा एक लेआउट का हम लोग इस तरह से काम करवाते हैं। होप यू लाइक दिस वीडियो और मैं उम्मीद करता हूँ कि थोड़ी बहुत आपको इसमें से इंफॉर्मेशन मिली होगी। तो अगर आपको कुछ भी पूछना है या फिर आप लेआउट डेवलपमेंट के रिलेटेड हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मैं आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स वीडियो के एंड में डाल दूंगा, आप वहां पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डोंट बी हेजिटेट टू कॉन्टैक्ट अस इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन एंड इफ़ यू हैव टू आस्क एनीथिंग अबाउट लेआउट डेवलपमेंट। ओके, बाय बाय।